हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका फिर से इस यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में आपको बताऊंगा लेटर ई का साउंड यानी आवाज़, या तो आप उच्चारण भी कह सकते हैं। लेटर ई का उच्चारण कब क्या होगा, बस आपको वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना, तभी आप इंग्लिश में रीडिंग देने के लिए और इंग्लिश बोलने में भी सीख पाइएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना और अपने दोस्तों में भी शेयर कर देना ताकि वो भी सीख सके। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसे देखिए, ई का साउंड क्या क्या हो सकता है आवाज़, कभी ए होगा, ये दोनों का मतलब कभी ई, कभी ए और कभी ई। तो चलिए पहला रूल देखते हैं। तो जब ई के बाद एक अक्षर छोड़कर फिर ई हो तो ई का उच्चारण ई होता है। यानी कहा था जब ई के बाद एक अक्षर छोड़कर, जैसे देखिए ई के बाद एक, यहाँ पे ई है, ई के बाद एक अक्षर है, फिर छोड़कर क्या आया, ई आया, तो उसका उच्चारण क्या होगा, दीर्घ ई हो रहा है, बड़ा ई होगा। जैसे देखिए CED क्या हुआ, सीड, CED सीड, ना कि सीडे। मीट, MET मीट, इसमें भी देखिए एक ई है, ई के बाद एक अक्षर छोड़ करके फिर क्या है, ई है, क्या हो गया, सब में वही होगा। यहाँ पर भी देखिए ई है और एक अक्षर छोड़ने के बाद फिर ई है, क्या हो गया, कंसीड। पहला लेटर का ई आवाज़ होगा, पहला ई का। उसी प्रकार देखिए कंप्लीट, ये ई का कंप्लीट। इंटरसीड, कन्वीन, जीन, उसके बाद इम्पीड, उसके बाद स्टम्पीड। सब में देखिए एक पहला ई और उसके बाद एक अक्षर छोड़ करके फिर दूसरा ई। इसमें भी देखिए पहला ई और एक अक्षर छोड़ करके फिर दूसरा ई आया। तो इस प्रकार आपको जहाँ भी मिलेगा, तो आपको जहाँ भी एक पहला ई होगा, एक अक्षर छोड़ करके ई आएगा, तो आपको सबसे हमेशा आपको उसका उच्चारण ई करना है, यानी बड़ा ई करना है। चलिए अगला रूल देखते हैं। तो देखिए अगला रूल क्या कहता है, जब ई के बाद एक अक्षर छोड़कर फिर ई, यानी यहाँ पे छोड़ेंगे नहीं है, जहाँ छोड़ते थे वहाँ पे आ रहेगा, जहाँ छोड़ते थे क्या आएगा, आ रहा है, तो ई का उच्चारण अ ई होता है, अ ई होता है। यानी जहाँ पे छोड़ रहे थे वहाँ पे क्या होगा, वहाँ पे आर होगा, वहाँ पे क्या होगा, आर होगा। जैसे देखिए एक अक्षर ई है, पहला अक्षर क्या है, ई है, और जो अक्षर छोड़ करके फिर ई आता तो वहाँ पे क्या है, आर है। तो उस प्रकार इस स्थिति में आपका उसका उच्चारण अ ई होता है। जैसे आपको इस प्रकार भी समझ सकते हैं, यानी जो अक्षर छोड़ते थे उसके साथ आर लगा हो, उसके साथ आर लगा हो तो क्या होगा, उसका आवाज़ अ ई होता है। जैसे देखिए MERE, मीयर, ना कि मेरे। कोहियर, कोहियर एक अक्षर है, आर से फिर जुड़ा हुआ, ई क्या हो, किससे जुड़ा है, आर से। कोहियर, स्फीयर, हियर, एटमॉस्फियर। इसमें भी देखिए ई है, उसके बाद क्या है, आर है। आर कौन क्या चीज़ से जुड़ा है, ई आर से जुड़ा हुआ है, इसलिए इसका आवाज़ क्या होगा, अ ई होता है। तो चलिए आइए अगला रूल देखते हैं। अगला रूल देखिए क्या कहता, जब किसी वर्ड के अंत में EL, EN, ENT या ER हो और कहता, और उसके पहले दो से अधिक लेटर हो तो ई का उच्चारण ओ होता है। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं एग्जाम्पल में, जैसे देखिए EN क्या आया, EN, यहाँ पे देखिए EN है, EN उससे पहले दो से अधिक लेटर, क्या है, दो से अधिक लेटर, तो दो से अधिक लेटर यहाँ पे है तो उसका उच्चारण ओ होता है ई का। जैसे देखिए टोकन, टोकन, इसको क्या पढ़ेंगे, टोकन, ना कि टोकन ना पढ़ेंगे, क्या पढ़ेंगे, टोकन। अगर इसको पढ़ेंगे टोकन तो गलती हो जाएगा इसका उच्चारण। स्कीपर, स्कीपर, एस्कीपर, ER है, देखिए ER है, यहाँ पे ER है, ER उसके पहले दो से अधिक लेटर है। जैसे यहाँ EN, इसमें भी आया EN है, EN, तो रोटन, रोटन, रोटन हो जाएगा, रोटन, ना कि रोटेन, रोटेन नहीं होगा, क्या होगा, रोटेन नहीं होगा, ये गलती हो जाएगा। यही पढ़ने में, यही इसका उच्चारण करने नहीं आता तो अगर अच्छे से अंग्रेजी नहीं बोल सकते और नहीं पढ़ सकते। इसको क्या पढ़ेंगे, स्पोकन, स्पोकन, ना कि स्पोकन, स्पोकन नहीं होता, स्पोकन होता है। जैसे देखिए स्टोपर, स्टोपर, नहीं तो इसको क्या पढ़ते हैं, स्टोपेर नहीं होगा, स्टोपेर नहीं होगा। ER इसमें भी आया, देखिए इसमें भी ER है, इसमें भी, इसमें EL, देखिए EL है, तो इसको क्या पढ़ेंगे, टनल, क्या पढ़ेंगे, टनल, ना कि टनेल, टनेल नहीं पढ़ेंगे। अगर इसको कोई पढ़ेगा टनेल, टोनेल, तो ये गलती हो जाएगा, या टनेल, टनेल पढ़ेगा तो गलती हो जाएगा, टनल पढ़ा जाएगा, क्या पढ़ा जाएगा, टनल। इसका उच्चारण क्या होता है, ओ होता है। जहाँ भी आप देखिएगा EL, EN और ENT या ER
और उससे पहले 2 से अधिक लेटर होगा तो ई का उच्चारण ओ होता है। क्या होता है ओ का उच्चारण? ई का उच्चारण ओ होता है। जैसे आप यहाँ पे देख भी सकते हैं, ये क्या होगा? गीवर, ये टिम्बर, ई आर है तो TIMBR है। सब में 2 से ज़्यादा अक्षर रहेगा तो आप क्या पढ़ेंगे? लेटर मतलब होता है अक्षर, 2 से ज़्यादा लेटर रहेगा तो आपको हमेशा ई का उच्चारण ओ करना है, आवाज़ ओ करना है। तो चलिए अगला रूल देखते हैं। क्या कहता है? जब किसी वर्ड में ई के साथ ए जुड़ा हो, ई के साथ क्या जुड़ा हो? ए जुड़ा हो तो ई ए का उच्चारण दीर्घ ई होता है, यानी बड़ा ई होता है। जैसे देखिए पी, सी, पीक, टी, रीड, टीच, मीट और डीड। इसको आप क्या पढ़ते हैं? पी, तो बड़ा ई आया पी। सीप, क्या पढ़ते हैं? सीप। इसको क्या पढ़ते हैं? पीक। इसको टी, टी, सब में बड़ा ई आ रहा है। इसी प्रकार देखिए रीड, रीड, टीच, मीट, इसको क्या बोलेंगे? मीट। डीड, इसको क्या बोलेंगे? डीड। उसी प्रकार देखिए अगला रूल में देखिए क्या कहता है? जब 2 कॉन्सोनेंट यानी व्यंजन के बीच में ए ई हो तो ई का उच्चारण ए होता है। जैसे आप देख सकते हैं बेड, रेड, वेड, लेड, फ्लेड, बेल, सेंड, वेंट, बेग, लेग, फेल, वेल्ट, लैंड, सेंट, नेट। बेड, इसको क्या पढ़ते? बेड, बेड, ए आया, ए आया, क्या आया? ए आया, जहाँ कि यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इस प्रकार को आप क्या पढ़ेंगे? 2 अक्षर के बीच में जब भी आएगा तो ई का उच्चारण ए होता है, जैसे आप देख भी सकते हैं। तो जैसे देखिए अगला रूल क्या कहता है? जब किसी वर्ड के अंत में ई आता हो तो ई साइलेंट यानी चुप रहता है। क्या रहता है? ई साइलेंट रहता है। जैसे देखिए डांस, तो ई का आवाज़ कुछ नहीं हुआ, यहाँ पे कुछ नहीं हुआ। डी, डांस। एजुकेट, चांस, कम, कम पढ़े, कमे नहीं। फाइल, टेक, इसको क्या पढ़ेंगे? टेक। तो ई का आवाज़ कुछ नहीं हुआ है, इसको क्या पढ़ते हैं? फाइल, फाइल। तो ई क्या है? ई चुप है। उसी प्रकार चांस, एजुकेट, इसका कुछ अपवाद भी है यानी एक्सपेक्शन। जैसे देखो यहाँ पे ई आया लेकिन ई का आवाज़ यहाँ पे ई का आवाज़ ई आ रहा है। जैसे देखिए फिनाली, रेसिपी, सिमिली, ये अपवाद में आता है। तो अगला रूल देखिए कॉन्सोनेंट प्लस ई आर यानी कॉन्सोनेंट प्लस ई आर फिर कॉन्सोनेंट, तो उसका आवाज़ ओ होगा। क्या होगा? आवाज़ ओ होगा। जैसे देखिए जर्क, हड, पर्क, वर्ब, शॉट, इसको जर्क पढ़ते हैं, जर्क, ओ आता है, इसका आवाज़ क्या होता है? ओ आता है। जब भी आप देखिएगा कॉन्सोनेंट रहेगा ई आर, कॉन्सोनेंट ई आर फिर कॉन्सोनेंट, तो उसका आवाज़ हमेशा ओ होगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख भी सकते हैं आसानी तरीक़ा से। तो कैसा लगा ये वीडियो? अगर आपको अच्छा लगा तो कमेंट करके बताना और लाइक भी ज़रूर कर देना, अपने दोस्तों में शेयर भी कर देना। एक लाइक आप करते हैं तो आपको हमको बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है अच्छे तरीका वीडियो बनाने का। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय।